हेलो फ्रेंड्स, मैं शिप्रा भट्टाचार्य आज एक नई रेसिपी लेके आपके सामने आई हूँ। आज मैं बनाऊंगी जिमीकांद की सब्जी। जिमीकांद को बंगाली में ओल कचू बोलते हैं, तो मैं आज ओल कचू आलू के साथ इसका सब्जी बनाऊंगी। ओल कचू आलू डालना जिसको बोलते हैं जिमीकांद। ये है जिमीकांद, ये देखिए टुकड़ा करके मैंने काट के धो के रखा है और इसके साथ मैं आलू डालूंगी थोड़ा सा। इसके लिए जो जो चाहिए मैं एक बार दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैं छोंकने के लिए जीरा रखा है, ये साबुत जीरा, तेज पत्ता और थोड़ा सा साबुत गरम मसाला। एक थोड़ा सा चीनी रखा है, ये हरा धनिया है, ये मैं टमाटर और लहसुन अदरक मिल के पेस्ट बनाया, ये प्याज का पेस्ट है, ये ऑयल है और ये नमक, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और ये जीरा पाउडर, ये सब इधर है। अभी सबसे पहले मैं इसको एक सीटी मार के इसका पानी निकाल दूंगी। तो सबसे पहले मैं कुकर में डालती हूँ। इसको बॉयल ज़्यादा नहीं करना है, जस्ट एक सीटी मार के इसका पानी फेंक देना है और उसके बाद मैं इसका सब्जी बनाऊंगी। ये देखिए मैंने इसको एक सीटी मार के थोड़ा सा इसका पानी निकाल दिया। अभी मैं इसका सब्जी बनाऊंगी। सबसे पहले मैं कढ़ाई में ऑयल डालती हूँ। इसमें मैं अभी पहले थोड़ा सा जीरा चौंकूंगी, साबुत जीरा, और ये थोड़ा साबुत गरम मसाला और तेज प्याज डाल दिए। और ये टमाटर और लहसुन और अदरक का पेस्ट। जब तक प्याज भून रहा है, प्याज लहसुन और टमाटर, तब तक मैं इसका पेस्ट बना लेती हूँ। ये सबसे पहले मैं नमक डालूंगी, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर। इसका मैं थोड़ा पेस्ट बनाऊंगी। ये पेस्ट जो है सारा मसाला पाउडर मसाला सारा घोल के पानी से इसका पेस्ट बनाया। थोड़ा सा प्याज भून जाए उसके बाद ये मसाला मैं डालूंगी। ये मेरे ऑनियन में देखिए प्याज में ऑयल निकल रहा है, तो अभी मैं इसका ये पेस्ट डाल दी जिसमें सारा मसाला है और इसको भी मैं लास्ट तरह भूनूंगी। और इसमें मैं थोड़ा सा चीनी डाल दी। अभी मैं इसमें ये जिमीकांद और आलू जो मैंने हल्का सा बॉयल करके रखा है ये मैं डाल रही हूँ। इसको थोड़ा सा भूनना है अभी। ये जो मैं थोड़ा थोड़ा चीनी डालती हूँ सब्जी में, ये वेज सब्जी में मैं खास करके डालती हूँ, इसमें सब्जी का टेस्ट बढ़ा देता है। थोड़ा सा सब्जी में चीनी डालना चाहिए। अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, ज़्यादा पानी नहीं चाहिए, सूखी बनेगा। ये रोटी पराठा के साथ बहुत अच्छा लगता है। आप लंच डिनर में भी आप यूज़ कर सकते हो, साइड डिश के हिसाब से बहुत अच्छा लगेगा। अभी सब्जी हमारा बन गए। अभी मैं इस पर थोड़ा सा हरा धनिया डालूंगी
अब इसको मैं सर्व करूँगी। लीजिए तैयार है जिमीकंद आलू की सब्जी, जो ओल कचू की सब्जी, ओल कचू डालना बोलते हैं, ओल कचू की ग्रेवी वाली सब्जी। ये मैंने बहुत फटाफट बना दिया। ये आप भी घर में बनाइए और रोटी पराठा या लंच डिनर में भी साइड डिश हिसाब से आपके हिसाब से आप परोस सकते हैं। तो लीजिए तैयार है जिमीकंद की सब्जी और आप खाइए, सब मिलके रोटी पराठा के साथ ये सब्जी बना के खाइए। और शिप्रा भट्टाचार्य चैनल को आप अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपना फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। मेरा फेसबुक भी आप फॉलो करिए, उसमें भी आप लाइक करिए। और तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेती हूँ। फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू।